हेलो दोस्तों, ये केडी ऑडियो की ओर से एक पार्सल आया हुआ है। मैंने ऑर्डर किया था, तो अभी मैं उसका अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ कि उसके अंदर क्या है। तो दोस्तों, पैकिंग रोज़ की तरह अच्छा पैकिंग किया हुआ था, थर्मोकोल के साथ ये पैड उसमें लगाए हुए थे। तो दोस्तों, इसके अंदर एक हीट सिंक आया है। जो मैंने बड़ा वाला ऑर्डर किया था वही हीट सिंक आया है ये, और एक बोर्ड आया है जो ट्रांजिस्टर थोड़े बेंड हो गए हैं यहाँ पर। इस तरह से ये पूरा एक बोर्ड आया है। और दोस्तों, उसका मैंने सामान ऑर्डर किया था, उसका सामान भी उसके साथ आ गया है, ये सामान पैक करने के लिए। और मैंने 2 बस ट्रबल के बोर्ड ऑर्डर किए थे। वो बोलते थे कि ये बहुत अच्छे सेट होते हैं ये बोर्ड के साथ, तो ये भी आ गए हैं। DS कंपनी के 4 ट्रांजिस्टर वाले। ये करीबन मुझे 185 रुपये में एक उन्होंने दिया है। ये भी 185 रुपये का एक है DS कंपनी का। तो उसका तो मैं अगर दूसरे वीडियो में उसका साउंड टेस्ट करके आपको बताऊंगा। 12 वॉट DC से चलने वाले दोस्तों हैं ये। और ये बोर्ड मैंने उसमें उसमें जो कैपेसिटर, बिना कैपेसिटर वाला ही मैंने ऑर्डर किया था, तो उसमें कैपेसिटर नहीं लगाए, क्योंकि वो जो लगाते हैं 4700 UF 50 वॉट के हैं। मुझे उसमें 4700 UF 80 वॉट के मेरे पास 2 पड़े हुए हैं, वो मुझे लगाना है। क्योंकि उसमें जब 20-0-20 का ट्रांसफार्मर लगाते हैं या 40-0-40 का ट्रांसफार्मर लगाते हैं, तो बहुत 50 वॉट से बहुत क्लोज DC पावर हो जाता है। इसलिए मैं अपना जो कैपेसिटर मेरे पास पड़े हुए हैं नाकामिची कंपनी के, वही मैं उसमें लगाने वाला हूँ, 4700 UF 80 वॉट वाले। तो दोस्तों, इतना सामान उसमें आया हुआ है। ट्रांजिस्टर मेरे पास पड़े हुए हैं, ओरिजिनल ट्रांजिस्टर पड़े हैं, जो 3773 वाले जो ज़्यादा पावर वाले आते हैं 3055 से, वो उसमें मैं लगाने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों, ये सारा आया हुआ है। ये बोर्ड तो वहाँ 720 रुपये में ये बेचते हैं, लेकिन कैपेसिटर का पैसा नहीं दिया, क्योंकि मुझे लगाना है, तो मुझे तो कुछ कम पैसे में मुझे मिल गया। तो दोस्तों, मैंने ये पूरा वायरिंग कर दिया है यहाँ पर, बेस, ट्रबल, वॉल्यूम का और पावर का, जो मैं बोर्ड में आपको दिखा देता हूँ। सिंपल है। यहाँ पर ये 6 पॉइंट दिए हुए यहाँ पर। यहाँ बेस का वॉल्यूम लगता है, यहाँ पर ट्रबल का वॉल्यूम लगता है, बाकी सब मार्क किए हुए हैं। ये इनपुट है, और यहाँ पर ये इन है, ये आउट है, और यहाँ 12 वोल्ट, यहाँ प्लस माइनस 10 वोल्ट देना है, और कुछ भी नहीं है। तो इस तरह से मैंने किया है दोस्तों, इस तरह से हो जाता है दोस्तों। बोर्ड की क्वालिटी ठीक है, प्राइस थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि मैंने सेलकॉन का ये बोर्ड है रेगुलर स्टोर से ख़रीदा था। देखो, सेम है, कोई फ़र्क नहीं है, आप देख लो। 4 कैपेसिटर, तो ये साइड में है, इसको भी 4 कैपेसिटर है, बीच में एक कैपेसिटर है, और यहाँ कैपेसिटर है, यहाँ 4 कैपेसिटर है, और यहाँ 1 2 3 4, और यहाँ ये 2 6 दिया हुआ। एग्जैक्टली सेम कॉपी है। ये मुझे रेगुलर स्टोर में से 65 रुपीज़ में मिल गया दोस्तों। सेम है, कोई फ़र्क नहीं है। और ये उन्होंने मुझे 185 रुपया चार्ज किया, 185 रुपीज़। दोस्तों, थोड़ा ज़्यादा प्राइस है, लेकिन मैं प्राइस में कुछ ज़्यादा वो नहीं, कि वो बता दे डेक्सा का है और बहुत अच्छा है। तो अभी मैं उसका साउंड भी आपको सुना देता हूँ दोस्तों। अगर ऑनलाइन ख़रीदते हैं तो इतना पैसा हो ही जाता है, क्योंकि ऑनलाइन छोटी से छोटी चीज़ भी 150 रुपये से कम में नहीं मिलती, तो उनके हिसाब से बराबर है। लोकल स्टोर में बहुत कम पैसा होता है, और ऑनलाइन में ज़्यादा पैसा होता है। तो दोस्तों, मैं अभी उसका साउंड भी आपको सुना देता हूँ कि उसका साउंड कैसा है।
तो दोस्तों अभी मैंने साउंड चालू किया है, अभी बास ट्रबल दोनों बंद है उसके अंदर। अभी मैं उसका ये ट्रबल खोल रहा हूँ। ये ट्रबल में बंद कर रहा हूँ, ट्रबल में बंद कर रहा हूँ। अभी बेस खोल रहा हूँ मैं। ये सिर्फ बेस है। अभी मैं ट्रबल खोल रहा हूँ। बेस चल रहा है। अभी मैं बेस बंद कर रहा हूँ। अभी बेस ट्रबल दोनों बंद है। अभी मैं बेस ऑन कर रहा हूँ। मैं ट्रबल भी ऑन कर रहा हूँ। दोस्तों यही साउंड टेस्ट था। डेक्सा की क्वालिटी के हिसाब से तो अच्छा है सब, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन प्राइस थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि मुझे बहुत कम कीमत में ये सेलकॉन का मिलता है। दो सेम ही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सेम ही साउंड देता है दोस्तों यही वीडियो था। अच्छा लगे तो कुछ कमेंट में मुझे बताना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।